हाँ दोस्तों, ये पावर ट्रक सुपर मैक्स हीरो 50 ट्रैक्टर है और इसमें एक समस्या आ गया है कि इसका पीटीओ सिस्टम से साउंड आ रहा था, यानी कि आवाज़ आ रहा है। जब हम पीटीओ में चलाकर रोटरी चला रहे हैं या रोटावेटर चला रहे हैं जुताई के लिए, सूखे खेतों के लिए, तो इसमें आवाज़ आ रहा है, खड़खड़ाहट जैसा आवाज़ आ रहा है, किटकिट किटकिट इस तरह से साउंड आता है जब रोटावेटर को लोड देते हैं ज़मीन में जुताई के लिए तब। और ये ट्रैक्टर डुअल क्लच सिस्टम है, जैसा कि आप देख सकते हैं अभी खुला हुआ है, 2 पार्ट में, क्लच पार्ट से अलग भी किए हैं हमने। और इसका पीटीओ 540 और एमआर पीटीओ है, यानी कि मल्टी रिवर्स पीटीओ, दोनों फैसिलिटी है। 540 तो है ही, और 540 के साथ साथ एमआर पीटीओ मतलब मल्टी रिवर्स, मतलब मेन गियर को देकर जैसे हम लोग ट्रैक्टर को ड्राइव करते हैं, जिस तरह से हमें 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर जितना हम गियर को बढ़ाते जाएंगे उतना पीटीओ का भी स्पीड ट्रैक्टर के साथ साथ बढ़ता जाएगा, ठीक है। और उसके बाद इसका रिवर्स पीटीओ भी है, मल्टी के बाद रिवर्स पीटीओ भी है, यानी कि जब हमें रोटावेटर को उल्टा घुमाना है या किसी कारणवश अगर किसी चीज़ अगर रोटावेटर में खेतों में चलते चलते फंस जाता है तो जिसके कारण से जाम होता है, तो उसके लिए अगर हमें उल्टा घुमाने का भी इसका पीटीओ को भी अगर ज़रूरत है तो रिवर्स पीटीओ भी है। यानी कि जब हम इसमें रिवर्स गियर लगाएंगे, यानी कि मेन गियर को रिवर्स शिफ्ट करेंगे, उसके बाद एमआर पीटीओ में ये इसका पीटीओ गियर रिवर्स रहेगा तो उल्टा भी घूमेगा पीटीओ, ठीक है। सीधा के बाद उल्टा भी घुमाना चाहते हैं तो उल्टा भी घूमेगा, जिससे कि रोटावेटर के अंदर में या किसी ऐसे इम्प्लीमेंट के अंदर में अगर कुछ फंस जाता है, अटक जाता है, तो उसे निकालने में आसानी होता है, जिसके लिए कंपनी ने रिवर्स पीटीओ भी दिया है। और इसमें प्रॉब्लम आया कि जब ये खेतों में जुताई कर रहा था तो इसको पीटीओ सिस्टम से जब 540 या एमआर पीटीओ मल्टी या 540 दोनों में किसी में से अगर गियर शिफ्ट करके चला रहे थे तो ज़मीन जुताई के लिए लोड दे रहे थे तो क्या हो रहा था कि साउंड आ रहा था, ठीक है। तो उसके लिए हमने अभी ट्रैक्टर को क्लच पार्ट से 2 पार्ट किया है अलग अलग, जैसा कि दिखाई आप लोग को वीडियो में दे रहा होगा। और अभी हम दिखाएंगे कि क्या समस्या था जिसके कारण से इस तरह से इसमें साउंड आ रहा था। अभी हमने इसे इसके 2 पार्ट करने के बाद इसका कुछ पार्ट्स को हमने डिसेंबलिंग भी किया है, ठीक है। तो जैसा कि देख सकते हैं हमने ये क्लच पार्ट से इसे अलग भी कर लिया है 2 पार्ट में। और ये डुअल क्लच का ट्रैक्टर है, ठीक है, हीरो 50 सुपर मैक्स एमआर पीटीओ। और ये देख सकते हैं इसको हमने खोला है और ये देख सकते हैं ये भी बैरिंग, ये जो पीटीओ का बैरिंग है, पीटीओ शाफ्ट का, ये पीटीओ क्लच डुअल क्लच शाफ्ट, इसका बैरिंग भी ये देख सकते हैं टूटा हुआ है और इसको हमने बाहर निकाला है। अभी दिखाते हैं, ये देख सकते हैं इसका तीत, इसका जो तीत है किस तरह से ये घर्षण हुआ है। और जब लोड देते थे तो इसी में घर्षण होता था, और लोड देने के बाद जब रोटावेटर को ज़मीन पे रखते थे जुताई करने के लिए तब इसमें साउंड आता था, ठीक है। तो यही इसका वजह था, ठीक है। जैसा कि देख सकते हैं ये लगड़ा हुआ है, घर्षण किया है पूरी तरह से, और इसका तीत भी बिल्कुल करीब करीब ख़राब ही है। ये देख सकते हैं ये भी ख़राब है, ये भी सारा ही करीब करीब ख़राब है इसका तीत, और ये घर्षण हुआ इसके कारण से ये देख सकते हैं। और ये इस तरह से प्रॉब्लम होने का मुख्य रूप से रीज़न है कि पहले इसका बैरिंग तोड़ा, ये देख सकते हैं ये बैरिंग भी इसका ऊपर वाला भी और ये नीचे वाला भी, जिसका ये बॉल आपको नज़र आ रहा होगा, ये देख रहे हैं ना बॉल, जो बैरिंग का बॉल है, तो ये भी एक जगह में ये इस तरह से ये जमा हो गया है ये टूटने के कारण। तो अभी हमें इसके ये प्लेट को निकालना है बाहर, और इसके अंदर जो गियर है ये देख सकते हैं ये गियर है 50 तीत का, तो ये गियर को भी चेक करना होगा। ये गियर ये शाफ्ट गियर के साथ इसके साथ चलता है, तो जब ये डैमेज हुआ इतना तो स्वाभाविक है कि वो भी डैमेज हुआ होगा। और अभी उतना क्लीन साफ दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन फिर भी दिखाई दे रहा है कि देख सकते हैं इसका ये 50 दाता है और इसका भी तीत ये डैमेज ही नज़र आ रहा है। तो करीब करीब वो हमें गियर को भी चेंज करना होगा और इसका 2 बैरिंग भी चेंज करना होगा। तो अभी हम जल्दी से इसे डिसेंबल कर लेते हैं, और डिसेंबलिंग करने के बाद इसके सारे डैमेज पार्ट्सों को मंगवाना है। जो डैमेज पार्ट्स है वो अभी हमने आप लोगों को एक एक करके दिखाया, वो सारे पार्ट्सों को ऑर्डर करके स्कॉट कंपनी का जेन्युइन ओरिजिनल पार्ट्स को मंगवाना है, और उसके बाद फिर से इसके सारे पार्ट्सों को एक एक करके असेंबल करेंगे। तो बस इस वीडियो में मेरा मुख्य रूप से रीज़न यही था कि क्या प्रॉब्लम था जिसके कारण से खेतों में जुताई करते समय 540 पीटीओ गियर शिफ्ट करके चलाएँ या एमआर पीटीओ गियर शिफ्ट करके चलाएँ तो भी इसका खेतों में जुताई करते समय साउंड आता था, आवाज़ आता था। तो मुख्य रूप से यही रीज़न था जो अभी हमने आप लोगों को दिखाया। तो बस हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो को आप लोगों ने लास्ट तक देखा होगा, या चैनल पर नए हैं या सब्सक्राइब अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें, ताकि हर किसान भाइयों को भी इसकी नॉलेज और जानकारी मिले। तो आज बस इतना ही, मिलते हैं फिर से अगले किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।